ले लीजिए, हो गया। देखिए पैसा निकाल रहे हैं। इसको रख लीजिए। हो गया। हाँ, पैसा नहीं लगेगा, ठीक है जी धन्यवाद। सो फाइनली गाइस हमारे पास एक फ़ोन आया है जियोनी का, और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये फ़ोन है। और इसके अंदर दिक्कत ये है कि जब हम इस पर कॉल करते हैं तो इसका जो साउंड है वो इको करता है। मतलब आप जैसे इस फ़ोन से कहीं कॉल लगाओगे तो उधर आपका जो साउंड जाएगा वो आपको डबल जाता है। उधर का साउंड इधर ठीक सुनाई देता है, लेकिन इस फ़ोन से हम जब बोलते हैं तो उधर डबल सुनाई देता है। ऐसे कंडीशन में इस फ़ोन के अंदर क्या प्रॉब्लम आती है, कैसे सॉल्व करना है, और ये प्रॉब्लम एक्चुअली इसके अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये एक गलती की वजह से ऐसा होता है, जो कि मैं आपको बताऊंगा और इसको सही करके भी आपको दिखाऊंगा। और जितने भी दुकानदार भाई लोग उनसे मैं बताऊंगा कि सबसे पहले तो आप लोग जितने भी फ़ोन आप लोग जब बनाते हो तो उसमें जो नट दिए रहते हैं, आप लोग नट नहीं लगाते हो तो सारे नट को लगाया करो, क्योंकि ये प्रॉब्लम कहीं ना कहीं उसके वजह से भी कई बार आ जाती है। उसमें जो भी प्लास्टिक की जो भी कवर वगैरह लगी रहती है वो सारी चीज़ें निकाल के फेंक देते हैं लोग। ऐसे में क्या होता है, उसका पैकिंग जो है वो लूज हो जाता है, जिसकी वजह से इस तरह का साउंड का प्रॉब्लम, इको का प्रॉब्लम आता है। तो आप लोगों से ये रिक्वेस्ट रहेगा कि नट वगैरह सारा प्रॉपर लगाया करो। हमारे पास कस्टमर लेके आते हैं तो हम एक्स्ट्रा पैकेट मंगा के रखते हैं नट का, कि कोई की दुकान वाला नहीं लगा के रखा है तो हम उसमें नट लगा के देते हैं, और आप लोगों की नट लगाते ही नहीं हो। तो एक चीज़ आप ध्यान रखिए, हाँ डेड फोन है, खराब हो गया, उस बनने लायक ही नहीं है, आपको लगता है कि बिल्कुल ये बनने लायक नहीं है, तो अलग मैटर करता है। लेकिन जो फोन आप बना के दे रहे हो, बना चलता फिरता फोन है, उसमें तो आप लोग को प्रॉपर नट लगानी चाहिए। एक आध जगह मिस हो जाए समझ में आता, अब आप दो कोने पे दो नट लगा दिए, पूरा नट छोड़ दिए, तो ये कहीं ना कहीं गलत है। और अगर कंपनी वहाँ नट दिया है तो कहीं ना कहीं उसका कोई ना कोई रीजन होता है। तो अब इसको रिपेयर करके दिखाएंगे कैसे क्या करेंगे, आपको दिमाग लगाएंगे, आप कोई ना कोई जुगाड़ तो लगाना पड़ेगा। तो मैं आप सब कुछ इस वीडियो में बताऊंगा, वीडियो को लास्ट तक देखिए। तो यहाँ पे हमने इस पे क्या ट्रिक लगाया है सबसे पहले आपको बता देता हूँ, और ये काम कर भी रहा है, हमने चेक किया था। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो ये जो फ़ोन था ये जियोनी का है, यहाँ पे इसका माइक का छेदा दिया हुआ है, और जब हम इसको यहाँ पे पैक कर रहे हैं तो ये देखिए ये पूरा खुला रह जा रहा है। ऐसे में क्या होता है, इसकी पैकिंग जो है वो लूज़ हो जा रही है। अब ध्यान से अगर देखने की कोशिश करेंगे तो यहाँ पे देखिए ये पूरा पैकिंग इसका लूज़ पड़ जा रहा है, यहाँ पूरा खुला रह रहा है, जिसकी वजह से साउंड पूरा इको कर रहा है। तो आपको करना क्या है, अब ऐसे कंडीशन में जब आपके पास यहाँ की एक पैकिंग जो है वो मिस है, इसमें है ही नहीं, तो हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा रुई डालेंगे, और रुई डालने के बाद से सिंपल सा इसको हम यहाँ पे बैठा के और पूरा नट को प्रॉपर टाइट करेंगे। और उसके बाद से जब आप इसको ट्राई करोगे तो इसका इको साउंड बंद हो जाएगा। पहले हमने जब इसको ऐसे डायरेक्ट, अगर मैं ऐसे इसको चेक कर रहा हूँ तो ये इको कर रहा है, और जैसे इसमें रुई भर के थोड़ा सा और इसको पैक कर दे रहा हूँ, ये इको गायब हो जा रहा है। तो ऐसे में आपको ये चीज़ ध्यान रखना है। और देखते हैं कि जिसका फ़ोन है उनको हम देते हैं, और उनसे मैं कोशिश करूँगा कि कुछ ना लेने का, तो देखते हैं उनका क्या रिएक्शन आता है। तो चलिए फटाफट से इसको करते हैं, और उसके बाद कस्टमर से देखते हैं क्या रिएक्शन रहता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो फ़ोन है इसको हमने अभी कर दिया है रेडी, और ये फ़ोन प्रॉपर मतलब जो हमारा कंडीशन था उसको हमने सही कर दिया। जो माइक इको कर रहा था हमने यहाँ पे रुई लगाया, रुई लगाने के बाद से ये प्रॉपर काम करने लगा, और अभी इको साउंड नहीं हो रहा है, मतलब एकदम परफेक्ट साउंड आ रहा है। तो अब दादाजी को हम देखते हैं दे के, और उनको बताएंगे कि एक भी पैसा नहीं हुआ, देखते हैं उनका क्या रिएक्शन रहता है। तो बड़ा एक्साइटमेंट होने वाला है, तो चलिए देखते हैं। तो मैं अभी फ़ोन को लेके चलता हूँ और देखते हैं जो भी आपके सामने है। ले लीजिए, हो गया, चेक कर लिया हूं मैं, आप भी करके देख लीजिए। देखिए पैसा निकाल रहे हैं। इसको रख लीजिए। हो गया। हाँ, पैसा नहीं लगेगा, ठीक है जी धन्यवाद। क्योंकि आपके फ़ोन में कोई प्रॉब्लम नहीं था, माइक चेंज नहीं किया हूँ। हाँ। वो जो आप बनवाए थे ना वहाँ पे, हाँ। तो वो क्या किया था कि उसमें नट नहीं लगाया था, और वहाँ एक प्लास्टिक रहता है उसको पैक नहीं किया था, इसलिए नहीं आ रहा था साउंड। ऐसे वाले में हैं, वो पटना नहीं में बना देखिए मिस्टेक हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अभी आपका फ़ोन बिल्कुल उसमें कुछ नहीं किया, नट अपने तरफ से 2-4 नट डाला हूँ, और आपका एक रुई लगा दिया तो हो गया, आपका बन गया है, ठीक है। धन्यवाद। ओके।
कस्टमर एकदम खुश हो गए।